हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीष दुबे और आप देख रहे हैं बनारसी गुरु मनीष चैनल। आज हम आए हुए हैं वोल्टास की नॉन इन्वर्टर 1.5 टन की एसी को चेक करने के लिए। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये देखिए, इसमें इंडोर से आवाज़ आ रही है। ये खड़खड़ाहट की एक आवाज़ है, इसका मतलब ये ब्लोअर कहीं से हमारा लड़ रहा है। इसको हम सही करेंगे। और दूसरा, इसमें कूलिंग भी बिल्कुल नहीं आ रही है, कंप्रेसर इसका ऑन ही नहीं हो रहा। तो हम आउटडोर के पास आ गए। आउटडोर हमने चेक किया तो देखिए ये थिम्बल वायर जला हुआ है। ये थिम्बल हम पूरा का पूरा कंप्लीट वायर ही चेंज करेंगे। एक बात का ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, अगर आपके साथ भी थिम्बल जलने की ये समस्या आ रही है तो पूरा का पूरा वायर ही चेंज किया कीजिए। कभी भी केवल एक थिम्बल लगा करके काम मत कीजिए, नहीं तो प्रॉब्लम फिर से दोबारा रिपीट हो सकती है। तो यहाँ हमने थिम्बल पूरा कंप्लीट वायर चेंज किया है और कैपेसिटर भी वीक था तो कैपेसिटर भी हमने चेंज किया है। ये दोनों चीज़ें देखिए हमने नई लगा दी हैं। ये दोनों चेंज करके अब हम चलेंगे इंडोर के पास और साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। उसके बाद फिर एसी को चालू करेंगे। तो ये हम इंडोर के पास आ गए हैं। वो जो प्रॉब्लम थी आवाज़ की, वो प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दी। अब देखिए कोई आवाज़ नहीं आ रही है। और दूसरा, अब ये एम्पियर भी देखिए 7.28 एम्पियर के आसपास ले रहा है, जो कि 1.5 टन की मशीन के लिए परफेक्ट है। और हमारी कूलिंग भी अब प्रॉपर इस एसी में आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो बनारसी गुरु मनीष पेज है, उसको फॉलो कीजिए। और अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो बनारसी गुरु मनीष नाम से चैनल है, उसको सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।